मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? मैंने आप सब देखा होगा। हमारे कराची का मौसम यार इतना अच्छा हो रहा है ना, इतना अच्छा हो रहा है ना, ब्यूटीफुल। और ऐसा ही मौसम मुझे इतना पसंद है। ऐसे मैं बोलता हूँ 12 महीने ऐसी ही मौसम हो रहा है जी। अरे भाई रात को ना भाई इसको बड़ी बातें याद रहती है। आपसे बड़ी दोस्ती है इसकी। जैसे आप तो रोज़ मिलते हो उससे। रात के 3 बजे मैं ना उसको लेके गया था डॉक्टर के पास। इसकी ना तबीयत खराब। बोलो। बस चलो मैं बता देता हूँ। रात को ना इसके इधर इतना दर्द हो रहा था ना, और यहाँ पे बहुत दर्द हो रहा था। 1 घंटा तुमने मैं इसको देखा क्या है क्या नहीं, दवाई पिलाई, फिर दर्द संभला नहीं। रात के 3 बजे भी इसको डॉक्टर के लेके गए। वहाँ पे इसकी हार्ट बीट और कुछ चीज़ें चेक करी, सब कुछ नॉर्मल था। दवाइयाँ लिख के दी हैं, बाकी अभी थोड़ा बहुत है जी बेटा। अरे वाह, और मैम को मस्ती आ रही है। अब मौसम इतना मज़े का हो रहा है ना, बस मेरे अभी मैं 1 घंटे पहले उठा हूँ। मेरी आंखें आपको बता रही होगी, क्योंकि यार कल इतना थका हुआ था ना, और सुबह मैं सोया हूँ बहुत लेट, रात को बहुत लेट सोया इसलिए। और ये ब्लॉग यहीं से स्टार्ट है। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। ओ मेरे रांझे बता दे मेरी गड़बड़ी। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी जाओ जल्दी जाओ। हाथ पकड़ूँ मेरी जान, आ जाओ। चलो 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 नाश्ता करते हैं। और रात को इसकी तबीयत क्यों ख़राब हुई थी, कल ये ना पूरा दिन इतना थकी हुई थी ना, खेलना ये करना, डड्डू सभी डड्डू इतना मारता है ना इसको। नाश्ता करते हैं तो ये अब इसको आज मैंने डड्डू को नहीं बुलाया। आज सुबह से डड्डू हमारे घर नहीं आया, तो सबको बोलना बैठ हो गया, बैठ जाओ, मैं वहाँ बैठ जाता हूँ। मम्मा ये है नाश्ता आज हमारा, सब्ज़ी और प्याज आलू। मम्मा बस हम ना ये देखती रहती हैं पूरे दिन मोबाइल में ना, बस ये देखती रहती है अपने कुछ ना। इसमें निकाल लेता हूँ मम्मा साथ। हम खाएंगे कीमा। ये रात को मैंने बाजी की गरीबी का आलू कीमा खाया था, और यहाँ पे नाश्ते में कीमा। ये दूसरे किस्म का है, वो दूसरे किस्म का। हाँ वो भी अच्छा था। ये खा के देखते हैं अब। चलो वही खाते हैं नाश्ता। गंजू आ गया, शाम में आया है, ये आना नहीं छोड़ेगा हमारा गंजू। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये भाई अभी हमारे पास बटुआ है नया, इसको हम दिखाते हैं। और पुराना वाला हमारा बहुत पुराना हो गया है, इसको हम खोलते हैं। अरे वाह ज़बरदस्त। और ये वाला ना, ये वाला बटुआ, इसको 8 साल होने वाला है। 8 साल नहीं, 7-8 साल होने वाला है ना भाई? है ना भाई? अब इसको हम नया ये यूज़ करेंगे। इसको भी थोड़ा बाद में निकालेंगे, इसको रख देता अभी। थैली उठाओ नीचे से। के लिए रेडी हो गया। और बाकी आज मैं बहुत थक गया था कल की वजह से ना, कल पूरा दिन बाहर। और आज मैं उठा हूँ 4 या 5 बजे शायद, सो के उठा हूँ यार, क्योंकि रात को भी नींद नहीं आई मुझे थकन के मारे। और सुबह भी जब मैं उठा, बीच में उठा था, मगर थकन इतनी होती ना, उठा नहीं जा रहा था मैं भी सो गया था। और अभी गाड़ी का ऑयल चेंज करवाना है, और ये आज सेटिंग करवानी थी, तो इसको हम आके देखते हैं, रात को सेट कर लेते हैं। और गाड़ी का भी ऑयल चेंज करवाना है, और थोड़ी बहुत पॉलिश हो जाए, अंदर से चीज़ें भी लेनी है, बस फाइनली सही है। तो डड्डू पीछे पड़ेगा। अंडा बेच, अंडा अंडा मैं भी नहीं बेच यार, कट्टी अंडा ले लो, अंडा ले लो गाइस, अंडा फ्री में दे दूंगा मैं आपको। चलो तो ऑयल चेंज करवाने चलते हैं। मम्मा दवाइयाँ दे दो, अपनी दवाइयाँ लाऊँ मैं, निकाल ली। बस ये 1 लानी है, 2 इसका पत्ता हो, ये 5। ओके। रात को नया फ्लेवर आया ना, इतने मज़े का फ्लेवर है यार। ये कौन सा है? ये स्ट्रॉबेरी मैंगो और स्ट्रॉबेरी मिक्स है, और इतना टेस्टी है ना, क्या बताऊँ। पहले वाले से बहुत अच्छा है, बड़ा स्मोक भी अच्छा दे रहा है। मज़ेदार फ्लेवर। मगर इसको बाहर लेके नहीं जाऊँगा, सामान बहुत जेबों में बहुत है, इसको रख के जाऊँगा घर में। इसका स्मोक अच्छा है, इसको रखते हैं और चलते हैं। और टाइम कम है यार, जल्दी से ऊपर आ जाओ, जल्दी से 3 पे रुकी हुई है जो मेरी बात सुनती है, मगर तुम लोग नहीं सुनते हो यार। वीडियो को लाइक कर दो यार जल्दी से यार। फाइनली भाई पहुंच गए। इसके लिए अभी नई किचन भी लेनी है, और इसका नाम क्या रखें, इसको सोचते हैं अभी क्या नाम रखें इसका यार। ज़ारा मैम कह दी इसका नाम भी ना शेख साहब रखो, शेख साहब। मैंने बोला नहीं शेख साहब तो हमारी है, बोले ना इसका नाम भी शेख साहब रखो।
पे शेख साहब नाम अच्छा लगता है या दूसरा कोई नाम अच्छा लगता है, अभी चेक करेंगे, सोचेंगे फिर बता रखेंगे। तो चीज़ इसकी डिग्गी देखो यार, इसमें सीएनजी भी नहीं लगी हुई, बुफर वुफर सामान अब आपका भाई अच्छा आ जाएगा। तो थोड़ा गाड़ी को कपड़ा लगाते फिर चलते हैं। गाड़ी अभी तो ही गर्म हो रही है, गर्म हो जाए फिर चलते हैं, ऑयल चेंज करवाते हैं, फिर दुकान चलते हैं, फिर वापसी घर आते हैं। और कल तो जुम्मा है और परसों शायद ट्यूनिंग करवानी है पर इसकी फाइनली बस सब कुछ ठीक है। लाइट चल नहीं रही थी, यहाँ से मैं देख रहा था मगर बटन इसका यहाँ से लगा हुआ है लाइट का, तो लाइट वाइट भी चल गई है। और ये कपड़ा भी पड़ा हुआ था, ये भी मैंने लगा दिया इस पर। धूप से वजह से धूप तो आती नहीं है, बाकी सब सही है। सिस्टम का ये भी लगा हुआ है, खाली हमें एम लगाना है, एम के बाद हमें बुफर लगाना है बस। तो चलते हैं यार। व्यू चेक करो यार, कैसा व्यू आ रहा है, मज़ेदार। बारिश के बाद ना बड़ा प्यारा मंजर हो गया था, हरियाली हरियाली हो गई है। आयल वाले एक बार पहुंच गए भाई, यहाँ पे गाड़ी लगाते सामने। ये वाला आयल भाई दिल है भाई फर्स्ट टाइम। ऑयल भी है भाई, ब्रेक ऑयल भी तो ऐसा डालना कम हुआ भाई है इसमें थोड़ा। गाड़ी सब हो गई, पॉलिश वॉलिश भी ले ली अंदर। और इसका ऑयल, ये पॉलिश और ये ब्रेक ऑयल पूरा खर्चा आया भाई आपका, अल्लाह वल्लाह करे कितना, 5,500 रुपये का। सही है, ज़्यादा बढ़िया नहीं है, कम है। 2 दिन बाद बस की ट्यूनिंग करवानी है, फिर गाड़ी एकदम ओके है। तो फिर जाएंगे घूमने फिरने यार, प्लान बनाए हुए बहुत सारे हमने। हमारी रेडी, चलते हैं यार, बिस्मिल्लाह। चलो भाई पीछे करें, शीशे देख लो फुल ब्लैक भाई, कुछ नज़र नहीं आ रहा बाहर का ना अंदर का, ये देखो। चलो यार चलते हैं। एक काम अभी और है भाई, शेख साहब के पास जाना है, शेख साहब को दिखाना है एक बंदे को, और उसकी एक पार्टी वार्टी लगी है, तो उसको भी यार बेचने का कह रहे हैं। मैंने आपको बताया नहीं था, शायद ये यूसुफ लोग बोल रहे हैं बेचने को, क्योंकि दूसरी गाड़ी लेने का उनका है, या उससे बड़ी या उससे छोटी। तो शेख साहब को लेके जाना, पहले वहाँ पे चलते हैं, शेख साहब को उठाते हैं, फिर बंदे के पास चलते हैं गाड़ी दिखाने। क्या कर रहा है बेटा? गाने डाउनलोड कर रहा है, लेने आया उसको, जा रही है ये बेटा, जा रही है ये। मम्मू रामी आप भी गाने डाउनलोड कर रही हो? अच्छा आप करके दे रही हो, ये तो किसी काम का नहीं है वैसे। चलो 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 आ जाओ, चाय वाय पी लो। बच्चा ना बस गेम गेम गेम। यहाँ हम चाय पीने बैठ गए थे और यहाँ पे हमें आना नहीं था, मगर लोग हमें बुला लेते हैं। और यहाँ पे इसलिए बैठ गया, गाड़ी ले रहे हैं। यहाँ पे अभी मैं इसलिए बैठ गया क्योंकि अभी यहाँ मुझे वीडियो डालनी है, और इसलिए मैंने वो यहाँ पे आ गया, वरना मैं नहीं आता कसम से। मैं गाड़ी लेता बाहर से निकल जाता। लोगों की नाक ही नहीं है। देख कितनी मोटी नाक है मेरी। लोगों की नाक ही नहीं है। हम नाक नहीं दिखाते, तुम्हारी शक्ल शक्ल जितना। ये सब की ना बात है नहीं। ब्रो यार मुझसे नाराज़ है यार, ब्रो पता नहीं क्यों नाराज़ है। ब्रो को ना पबजी में मैंने साइकिल में नहीं घुमाया परसों। चाय पीते भी हम जाते हैं, मेरी वीडियो डाल लिया फिर निकलता है। इतना प्रो बन चुका हूँ मैं, इसको भी और ब्रो को दोनों को मिलकर एक बार ही मारा। इतनी मेहनत नहीं कर मेरी जान, इतनी मेहनत नहीं करो मेरी जान, थक जाए। पापड़ कौन खाता है? अबू जी, अबू जी पापड़ कौन खाता है? अबू जी हम नहीं गाड़ी लेंगे। अबू जी गाड़ी ले लेगा, हम पापा यार बिस्किट खाते हैं। बड़ी गाड़ी लेंगे। अबू जी अबू जी अबू जी तो मेरे लिए कैसे हलवा लेके आई है? नहीं ब्रो मैं नहीं खा, क्या आई है? दही बड़े यार, मुझे हलवा लग रहा था। आपकी आंखें में चल रही है ना, चटपटा है ना, देखता हूँ चल बे चल। मज़े के दही बड़े हैं, कसम से मेरा हाथ नहीं रुक रहा। मैं ब्रो से पूरी प्लेट ले ली मैंने, बोला ब्रो नहीं खाओगे तो मैं खाऊंगा। मेरे मतलब के दही बड़े बने हुए कसम से यार, इतने स्पाइसी मज़ेदार। बड़े इतने अच्छे लगे हमने ना और मंगवा लिए, तो हमने प्लेट भर के दही बड़े मंगवा लिए। आ जाए यूसुफ ने नहीं खाया था ना दही बड़े प्लेट भर यार, हमने शुरू नहीं किया, आप आगे हाथ डालने हैं। इतने मज़े के ना ये, अल्लाह मत पूछो कैसे हैं। इसका मैं जायका बता ही नहीं सकता। लाओ चम्मच दो, तुम ज़्यादा नहीं खाओ। ओए होए कसम से यार बहुत ज़बरदस्त जायका। और
वो मेरे नसीब में होता है बेटा ये चीज़ें। और ऐसी चीज़ें ना मुझे बहुत पसंद है, बहुत पसंद है। नहीं आऊँगा, ऐसी चीज़ें मुझे बहुत पसंद है। हाँ कहीं और भी मिलते थे वहाँ पे हुसैनाबाद पे, हाँ वहाँ से ही खाता था मैं ना, हुसैनाबाद पे भी मिलते थे, मगर ये जायका नहीं मिलता यार। चलेंगे वहाँ पे जाना होगा तो। 3 बजे खा के जो मुँह का जायका खुला है, मज़ा आ गया। अब जा रहा हूँ यार गाड़ी दिखाने, आंसू भी आ गए मेरी गाड़ी। मज़ा आ गया। अभी जा रहा हूँ यार गाड़ी वाड़ी देख के आते। तुम यहाँ रुको, तुम्हारे मौलवी साहब आएंगे। नहीं तुम्हारा ब्रो, तुम्हारे मुँह का पानी नहीं पीना मुझे, मैं तुम्हारी तरह हो जाऊँगा। मैंने वहाँ से पी लिया था। आप वो थोड़ी देर बाद आ जाएगा क्योंकि मैं बाहर हूँ, तो आप आधे घंटे बाद आ जाएगा, आधे घंटे बाद, तो फिर आप आके पहला देगा। मैं आ जाऊँ थोड़ी देर में, आप थोड़ी देर में आइए। ये मेरे साथ जाने के लिए देखो अपने मौलवी साहब को टोपी दे रहा है कि आप थोड़ी देर बाद आ जाना, मैं बाहर हूँ। ये देखो आज का ही लेके ये हमारी शेख साहब यहाँ भाई रेडी खड़ी हुई है एकदम जाने के लिए भाई। और हमारी इसका नाम सोचेंगे यार, इसका नाम क्या रखें हम। तो भी चलते हैं यार। हम कहाँ जा रहे हैं? इस गाड़ी बेचने, पार्टी को दिखाने। चलो चलो चलो, बस की ना और अटैक नहीं ख़त्म होती। ये हमारी शेख साहब की यार बात ही अलग है। इसकी बात यार किसी गाड़ी में नहीं आई मेरे पास जो था। लाइट ब्लू नहीं रेड रखो ना यार। चलते हैं यार। हाँ शेख साहब पे देखो पॉलिश वॉलिश लगी हुई एकदम चमकती हुई। गाने चला यार आज गाइस हमने गाने बहुत टाइम हो गया। टंकी फुल है भाई, टंकी फुल है। आधी है आधी है आधी है। चलो चले यार। उड़ने के लिए तैयार हो गई है भाई। अभी इसकी फ्लाइट उड़ने वाली है। ये वेलकम टू अच्छा अच्छा। चलो यार चलते हैं। आती है साला। पप्पू बच्चों को हमारी वाली गाड़ी पसंद आई है। कैसी है देख रहे हैं। और हमारी यहाँ शेख साहब सब गाड़ियों में से अलग लग रही है कसम से। शेख साहब को यहाँ लाया कसम से। 4 बंदे दीवाने हो गए इस गाड़ी में, बोलते दे दो हमें दे दो। चलो यार चला, मैं जो काम था यहाँ हो गया, पार्टी को दिखानी थी तो अब चलते हैं यार। शेख साहब की कसम से जितनी गाड़ियाँ खड़ी है ना सब, हमारी शेख साहब सबसे अलग है कसम से। तो काम तो हमारा हो गया और शेख साहब पे 4 बंदे दीवाने हो गए थे। दीवाने बोलता बस यार हमें चाबी अभी दे दो। हमने बोला नहीं भाई, तो इनको भेजनी है। बोलते हैं यार दूसरी गाड़ी लेंगे तो चलने में तो उनको मज़ा। सिस्टर चलाती ना बाजी, उनके लिए थोड़ा समझ नहीं आ रही। कसम से मेरे पास इतने पैसे होते हैं ना तो मैं ये ले लेता। इसका मेरा बहुत दिल है और मेरा भी, और ज़ारा मैम को भी बहुत पसंद है। इसकी ड्राइविंग बहुत प्यारी ड्राइविंग है और बहुत प्यारी गाड़ी है यार। तो चलो किस्मत में नहीं थी तो अभी देखते हैं। दवाई लेनी है रास्ते से, फिर चलते हैं घर पर। यूसुफ पप्पू बच्चा गाड़ी में बैठा हुआ है। पप्पू क्या कर रहा है केले पप्पू? चलो यार चलो। मेरा पीछे इतना रश हुआ हुआ है, मैं आपको रश दिखाता हूँ। 14 अगस्त की वजह से ना पूरे स्टॉल लगाए मैं। चलो दिखाता हूँ मैं। रश का बोला रश ही ख़त्म हो गया इधर। ये स्टॉल लगे हैं ना, पूरा ये वाले रोड पर बड़ा रश होता है यार। साइडों वाइडों में पूरे 14 अगस्त के स्टॉल लगे हुए हैं यार। हमारे पास झंडा पड़ा हुआ था गाड़ी का ना, पता नहीं कहाँ ढूंढना पड़ेगा, लगाएंगे फिर। ये देखो कितने लोग भाई गाड़ियाँ रोड पर लगा के खड़े हो जाते हैं। रखा हुआ था यार, सॉरी। ये देखो पप्पू बच्चे के मौलवी साहब खड़े हुए थे। देखो पप्पू बच्चा घूमने गया हुआ था। अभी बताता हूँ मौलवी साहब को, तुमने झूठ बोला है। चलो अभी बताता हूँ सब। जल्दी से टोपी वोपी पहनो अच्छे बच्चों की तरह, सपारा वपारा लो, जल्दी से जाओ। मौलवी साहब बैठे अंदर। चलो यार वो भी ऑनलाइन सपारा पड़ेगी। बोलो चुप। आपने सब याद किया था। हमारी ब्रो ना ऑनलाइन पढ़ती है, ऑनलाइन। तो ये मौलवी साहब आते हैं तो मोबाइल में ना यहाँ पढ़ रहे थे। मौलवी साहब डांटेंगे। बुशरा को हंसी आ रही। मम्मा आप नहीं पढ़ी? जी हाँ। हम लोग कितने गुनाहगारों से पाला पड़ जाए तो मस्त हो यार।
मुझे नहीं, यमुना बैठ के हंसा रही है मम्मो रानी। बहुत गलत बात है, बहुत गलत। चुप हो के बैठो, चुप। हम जा रहे हैं। भाई घर पहुंच गए। भाई घर वाले आ रहे हूँ, शादी में जाएंगे। फिर हम ऊपर चलते हैं, घर वाले शादी में जाएंगे तो गाड़ी लेके जाएंगे। जब तक वो आते हैं वेट कर रहे हैं। लाइट बहुत फटी है, इसका शीशा उतरा हुआ है, सही करवाना भी। छोटे मोटे काम इसमें आएंगे। हमारी चले गए भाई। और ये हमारे पास पराडो आ गई। मिनी पजारो आ जाओ। ये मिनी पजारो, भाग मिनी पजारो। भागते कैसे हैं? वैसी भागो, वैसी भागो, वैसी वैसी भागो ना। तुम्हारा दोस्त भी आ गया। कमांडो पकड़ ले इसको। कैसा है? कमांडो पकड़ ले इसको। अरे लाइटें लग गई। अरे वाह भाई वाह, कमांडो भूल गया तेरे को। क्लाशन नहीं है। चलो भाई चलो। हमारे भाई लाइट लग गई। वाह माशाल्लाह, कितनी प्यारी लग रही है। ये देखो भाई, कैसी ज़बरदस्त लग रही है। चलो भाई जाना मन, नीचे आ जाओ। तुम तो ऊपर क्या कर रही हो? अच्छी लग रही है लाइट। वाह, आहिस्ता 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 आहिस्ता। लिफ्ट गिर जाएगी। मिनी पजारो हैं? तैमूर ने भाई आइसक्रीम लेके आया है। आइसक्रीम दिलाई है इसको मैंने। हैं ठंडा ठंडा करें। चलो भाई जल्दी आ जाओ, जल्दी जल्दी चलो। अभी तक यहाँ खाली झंडा लगा है, झंडा। बाकी यहाँ बच्चों की रेसर हो रही थी। तैमूर गया था नीचे सीखने? नहीं गया? आ जाओ, गेट खोलिए। चप्पल उतार लें यार। ओए चलो चलो चलो। तुम कपड़े अपने चेंज करो। तुम क्यों शोर करती हो? ना आराम से बैठो ना। और कल मैकेनिक बने, परसों हफ्ते को इंशाल्लाह ट्यूनिंग हो रही है गाड़ी की। और फिर गाड़ी ओके हो जानी है। और कुछ काम नहीं है बाकी। अपना जो एक्स्ट्रा काम हम जो करवाते हैं ना, सिस्टम और पेपर लगे हैं। बाकी ऊपर एक जगह और पेपर लगाना है। लाइटिंग वाइटिंग थोड़ी बहुत अंदर डैशबोर्ड पे शो शा का काम अभी मैं करवाऊँगा। सही है। तो अभी कपड़े वपड़े बदलते हैं। और अभी वेब भी पीना है भाई। और खाना खाना है सबसे पहले। ये चीज़ें बाद में डालो, सबसे पहले खाना दाएँ खाएंगे। मोबाइल चार्ज पे लगा दो। लग गया भाई ये सालन है मछली का, जो डिब्बे वाली जो मछली होती है ना, मछली का कीमा, जो डिब्बे वाली मछली। थोड़ा सा चखते कैसा है। आजा भाई। और ये है आलू गोभी, थोड़ा सा ये खाता है रात का खाना। मेरे पास है ज़ारा और सारा गए हैं शादी में। जो डड्डू हमारे घर पे बहुत तंग करता है। ये किसी के हाथ नहीं आता, इसलिए ना मैं शादी में नहीं लगेगा इसको। इधर आओ। क्या कर रहे हो? आइसक्रीम खा लिया आपने? पानी पी लो। हम यहाँ खाना खाते हैं। ओके ओके यार, मैंने खा लिया। मज़े का खाना था। और आज हर चीज़ ना मज़े मज़े की मिल रही है भाई। और एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। देखो साफ़ साफ़ लग रहा है। मगर पानी आ रहा है, मगर ये शीशा ना मैंने अभी साफ़ किया है। फ़िल्टर निकाल के साफ़ किया है मैंने। बोला अभी इसी में गुजारा करो। और वैसे भी ये इनके लिए ना फ़ायदेमंद है। इनके लिए होना चाहिए कभी कभी ना। तो अभी आगे से शीशा साफ़ कर दिया। बाकी कुछ दिन में पानी चेंज कर दूँगा। तो अभी मछलियाँ नज़र आ रही हैं साफ़ साफ़। सही है। और मेरा एक और आइडिया हो रहा है डड्डू, इनको निकाल के तो मैं डाल देता हूँ। मैं सोच रहा हूँ ये इस वाली मछलियों को सब निकाल के ना छोटी छोटी अच्छी अच्छी रंग बिरंगी मछलियाँ लेके आऊँ ना। मछलियाँ होती ना वो अच्छी भी होती हैं यार। तुम चुप करो यार। और वो बच्चे अच्छे भी देती है। जैसे मैंने पहले रखी हुई थी ना मोली फिश, और वो भी बच्चे अच्छे देती हैं। बाकी छोटी छोटी रंग बिरंगी ना बहुत प्यारी प्यारी आती है। कोशिश करता हूँ उसको निकालने की और फिर छोटी छोटी डालेंगे। और ये व्लॉग यहाँ एंड करता हूँ। और व्लॉग पसंद आया तो व्लॉग को लाइक शेयर कर सब्सक्राइब कर देना। कल मिलता हूँ नए व्लॉग के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।